एवरीवन, आप सब ठीक होंगे। माय नेम इज महेश चौधरी और आप सबका मेरी क्लास में स्वागत है। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्मॉल इंटेस्टाइन पढ़ने जा रहे हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होता है? हाईली कोइल्ड होता है, 7.5 मीटर का जितना लंबा होता है। इतने तो हमारे बड़े बड़े लंबे लंबे लोग होते हैं, वो भी नहीं होते, वो भी 6 फुट, तो वो भी 1-2 मीटर के होते होंगे। और ये तो 7.5 मीटर का है, इतना बड़ा। ये इसे क्या मिलता है? पैनक्रियाज और लीवर से सिक्रीट किया हुआ खाना मिलता है। और ये इसकी वॉल्स होती हैं, वो भी डाइजेस्टिव टू सिक्रीट करती हैं। लीवर क्या है? लीवर एक लैटिस ब्राउन ग्लैंड है। तो अपर पार्ट ऑफ अब्डोमेन के अपर पार्ट में एब्डोमेन के अपर पार्ट में सिचुएटेड होती है। एब्डोमेन क्या होता है? डायाफ्राम के नीचे वाले पार्ट को एब्डोमेन कहते हैं। और ये लार्जेस्ट ग्लैंड है और ये पाइल सिक्रीट करती है। पाइल जो सिक्रीट तो एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में स्टोर होता है, जिसे गैलब्लैडर कहते हैं। और पाइल है वो फैट की डाइजेशन में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो गैलब्लैडर लीवर में होता है, तो जिसे गैलब्लैडर कहते हैं, लीवर के पास होती है। लीवर के पास एक अलग से ग्लैंड होती है ऊपर वाली साइड, जिसे गैलब्लैडर कहते हैं। तो पाइल को स्टोर करती है, वो फैट के डाइजेशन में हेल्प करती है। फिर पैनक्रियाज के बारे में पढ़ेंगे। पैनक्रियाज क्या है? कलर्ड ग्लैंड है, क्रीम कलर की ग्लैंड होती हैं। तो स्टमक के नीचे लोकेटेड होती हैं। पैनक्रियाज कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन पे एक्ट करती हैं और उन्हें सिंपल सब्सटेंसेस में तोड़ती हैं। और फिर तो डाइजेस्टिव पार्ट होता है और स्मॉल इंटेस्टाइन के लोअर पार्ट में जाता है। और फिर वहाँ पे इंटेस्टाइनल टूथ कंप्लीट डाइजेशन करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट से उसे तोड़ते हैं सिंपल शुगर्स में, साथ है ग्लूकोज। ये इम्पोर्टेंट है। कार्बोहाइड्रेट किस में तोड़ते हैं? कार्बोहाइड्रेट को सिंपल वंस में किस में तोड़ा जाता है? ग्लूकोज में तोड़ा जाता है। फैट को किस में तोड़ा जाता है? फैट को फैटी एसिड में तोड़ा जाता है। किस में तोड़ा जाता है? फैटी एसिड में तोड़ा जाता है। ग्लिसरॉल को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ा जाता है फैट को। और प्रोटीन को तोड़ा जाता है अमीनो एसिड में। तो फिर से बता देता हूँ, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ा जाता है शुगर में, और फैट को तोड़ा जाता है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में, और प्रोटीन को तोड़ा जाता है अमीनो एसिड में। तो आज का टॉपिक ख़त्म हुआ। स्मॉल इंटेस्टाइन हमने पूरी कंप्लीट कर ली। अगर चैनल अच्छा लगा, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।